बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कराची हैदराबाद में सूबा सिंध और पाकिस्तान के दूसरे इलाकों में ज़बरदस्त बारिशों का नया सिलसिला शुरू हो चुका है और महकमा मौसमियात के मुताबिक ये बारिश का नया सिलसिला कितने दिन और कितने मिलीमीटर की बारिशें होंगी, मुकम्मल तफसीलात देंगे आपको इस वीडियो के अंदर। लेकिन नाजरीन, तफसीलात में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट से लम्हा ब लम्हा बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल वेदर इन्फो को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें। बहुत शुक्रिया नाजरीन। महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरबी सिस्टम कराची और सूबा सिंध के अंदर दाखिल हो चुका है कल से, और आपको बताते चले कि इस मगरबी सिस्टम की वजह से रात से ज़बरदस्त बारिश का सिलसिला ज़ोर शोर से जारी है और इस बारिश के नए सिस्टम की वजह से कराची हैदराबाद में सूबा सिंध के अंदर अच्छी बारिश के मजीद इम्कानात मौजूद हैं। ये बारिश का नया सिस्टम मौसम सरमा का सबसे बड़ा सिस्टम होगा। इसके ज़ेरे असर सूबा सिंध के अक्सर इलाके ज़ेरे आब होंगे और आपको बताते चले कि बारिश के नए सिस्टम की वजह से कराची के अंदर कम से कम 80 मिलीमीटर और ज़्यादा से ज़्यादा 100 मिलीमीटर की बारिशें जो है ना हो सकती हैं और मज़ीद बारिशों के इम्कानात मौजूद हैं। महकमा मौसमियात ने यह बड़ी पेशगोई कर दी है नाजरीन, और इसके साथ साथ सूबा सिंध के दूसरे इलाके भी इस नए सिस्टम से असरअंदाज होंगे। ये बारिश का नया सिलसिला आज से लेकर इंशाअल्लाह ताला आज शाम तक या कल तक जो है ना ये ख़त्म हो जाएगा और आने वाले मज़ीद टाइम में बारिशों की जो है ना पेशगोई महकमा मौसमियात ने कर दी है। जैसे जैसे मौसम के हवाले से अपडेट्स आती रहेंगी आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप देखते रहिए वेदर इन्फो।